और इसके ऊपर ये रिंग है और पहले क्रैंक शाफ्ट फिट करनी है, उसके बाद फिर ये प्लेट फिट करनी है। प्लेट के अंदर ये रिंग लगाना है लाजमी, और इसमें ये चाल भी नहीं होनी चाहिए, मामूली हवा भर चाल होना चाहिए, ज़्यादा चाल ना हो। ये पिस्टन है, ये पहले रिंग आएगी। ये हेल्पर है, ये हेल्पर है। पहले रिंग आएगा, फिर बाद में हेल्पर आएगा ऊपर। और ये स्प्रिंग इसके अंदर आएगा। ये पिन आएगी इसके ऊपर, ये पिन इसके अंदर आएगी। इस तरह ग्रीस लगा के इसके अंदर ये स्प्रिंग लाजमी लगाना है, ये स्प्रिंग आएगी। ये दोनों पिस्टन फिट करना है इसके अंदर, ये पिन्ने भी डालनी है, पिस्टन और स्प्रिंग भी डालने हैं, पिन्ने भी डालनी है। ये पिस्टन है, कनेक्टेड है।
कनेक्टर रॉड इस लगा दो या उस तरह लगा दो, इसका उल्टा सीधा नहीं होगा। सही है, तो जिस तरह मर्जी लगे। पिस्टन पेन ये लॉक जो है ना, लॉक ये लाजमी लगाना। सही है, लॉक नहीं लगा तो ये पिस्टन पिन जो है ना ये बाहर निकलेगी। ये स्प्रिंग है एल रिंग का। सही है, तो मुँह जो है ना फिर ये इधर घुमा दो। ये एल रिंग है, एल रिंग के ऊपर निशान होता है, ये ऊपर टॉप के ऊपर आएगा। ये इसके ऊपर निशान जो है ना ये टॉप के ऊपर आएगा। ये ऊपर ही आएगा। इसके ऊपर निशान है, ये भी ऊपर टॉप पे आएगा। ये टॉप लिखा हुआ है, ये ऊपर ही आएगा। ये एल रिंग का इधर है। सही है, और दरमियान वाला रिंग का इधर मुँह है, और ऊपर वाले का इस साइड पे है। यानी ये निशान है, एक दूसरे के जो है ना मुखालिफ रखने हैं, एक दूसरे के मुखालिफ रिंग रखने हैं।
छोटे कम के ऊपर जो है ना ये पैकिंग आएगा। फोन लगा दो। ऊपर ये प्लेट आएगी। ये प्लेट है, हेड प्लेट, कंप्रेसर प्लेट, ये पट्टी आएगी ऐसे। ये प्लेट, ये प्लेट होती है ऐसे। और इसको इस तरह लगा दो, आपकी मर्जी है, इस तरह लगा दो, आपकी मर्जी है, जैसे इसको लगाओ कुछ नहीं। के नीचे जो ब्लेड है ना, इसके किनारे के नीचे नहीं आना चाहिए। अगर नीचे आएगा तो ये हवा नहीं बनाएगा। ये अंदर जो ब्लेड है लगा हुआ है, ये ब्लेड ये किनारे के नीचे आ गया तो ये हवा नहीं बनाएगा। फिर इसके दरमियान में होना चाहिए। इसको जो है ना ऐसे ऐसे फ्री होना चाहिए, ये बिल्कुल फ्री हो। ये कंप्रेसर हेड है कवर, ये कंप्रेसर हेड। ये जो पट्टी है ना ये नीचे आएगी, इसकी जो ऊपर वाली काट है ये ऊपर आएगी, ये ऐसे आएगी इस तरह। उसके ऊपर फिर ये आएगी, ये कट ऊपर आएगा, उसका कट भी ऊपर आएगा, इसका कट भी जो है ना ऊपर आएगा, ये इसके ऊपर आएगी। उसके बाद ये पट्टी आएगी, फिर ये इसके खांचे हैं, ये खांचे के अंदर बैठेगा, ये ऐसे आएगी, ये इस तरह। और ये बोल्ट डबल, ये और बोल्ट 10 नंबर, ये इस तरह लगेगा। बाद ये पट्टी आएगी, ये भी ऐसे आएगी, ये नीचे आएगी। उसके बाद ये भी कट ऊपर है, ऐसे है, ये कट ऊपर। और ये बोल्ट और ये डबल। सही है, ये ओके है। ये पिन इसके अंदर आएगी, और ये पिन इसके अंदर आएगी। तो ठीक बनाना, तू थक गए हैं। ये सही है, ये डबलें आएगी 2 के ऊपर, फिर ये आएगी पट्टी, पतली आएगी ये।
ये भी पेन आएगी, ये भी पेन है और ये भी पेन है, सही है। ये पट्टी, छोटी पट्टी नीचे आएगी, ये 3 पिने और छोटी पट्टी नीचे आएगी और ये मेन पट्टी है ये। ये ये जो पतरी है ना, हेड गैस्केट के नीचे नहीं आना चाहिए किनारा। अगर ये किनारा हेड गैस्केट के नीचे आ गया तो ये प्रेशर नहीं बनाएगा। ये जो किनारा है ना, हेड गैस्केट के नीचे नहीं आना चाहिए। ये ऐसे आएगा। हमारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें, और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें। और ये एयर कंप्रेसर है एफ टन का, एयर कंप्रेसर एफ टन का डबल पिस्टन है। ये हमने स्पेयर बना के तैयार करके रखा हुआ है।